Good morning, students. Today we will going to discuss electric arc welding process. So, the welding in which the electric arc is produced to give heat for the purpose of joining two surfaces is called electric arc welding. मतलब एक ऐसा वेल्डिंग प्रोसेस जिसमें इलेक्ट्रिक आर्क का यूज़ करके हम क्या करते हैं, हीट जनरेट करते हैं फॉर द पर्पस ऑफ जॉइनिंग दी टू सरफेसेस, उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग। तो जो इसका प्रिंसिपल है इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग का, वो किसके ऊपर बेस्ड है, पावर सप्लाई इज गिवन टू इलेक्ट्रोड एंड दी वर्क पीस। मतलब पावर हम सप्लाई कर रहे हैं किस किस को, वर्क पीस को और इलेक्ट्रोड को, और उन ए सुटेबल गैप इज केप्ट बिटवीन दी वर्क पीस एंड इलेक्ट्रोड, और उसके बीच में हम क्या कर रहे हैं, सुटेबल गैप क्या कर रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं। ए हाई करंट इज पास थ्रू दी सर्किट एंड आर्क इज प्रोड्यूस अराउंड दी एरिया टू बी वेल्ड। इसके अंदर हम क्या करते हैं, हाई करंट पास करवाते हैं और जो हीट प्रोड्यूस होती है वो किस एरिया के अराउंड होती है, जहाँ पर हमें क्या करना होता है, वेल्डिंग करनी होती है। द इलेक्ट्रिक एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू द हीट एनर्जी। उसके बाद जो हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो किसके अंदर कन्वर्ट हो जाती है, हीट एनर्जी फॉर मेल्टिंग दी metals or the parts which we have to join, producing a temperature of around 3000 डिग्री सेंटीग्रेड टू 4000 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जो टेम्परेचर जनरेट होता है इसमें हमारा कितना होता है, 3000 टू 4000, इवन अप टू हम 5000 तक भी इसके अंदर चले जाते हैं। दिस हीट melts the edges to be weld and molten pool is formed on solidification welding joint is obtained। और इस हीट के कारण से जो हमारे एजिज होते हैं जिनको हमें वेल्ड करना होता है वो मेल्ट पोजीशन में आ जाते हैं और वहाँ पर एक मोल्टन पूल बन जाता है, और आफ्टर सॉलिडिफिकेशन हमारा जॉइंट क्या हो जाता है, बन जाता है। ठीक है, तो बेसिकली ये हमारा सर्किट डायग्राम है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर हमने क्या करा है, एक वर्क पीस लिया है, वर्क पीस को क्लैंप कर रखा है, उसके बाद एक हमारा इलेक्ट्रोड है, ठीक है, और इलेक्ट्रोड को हमने क्या कर रखा है कि इलेक्ट्रोड होल्डर में होल्ड कर रखा है, और हमने क्या कर रखी है, एक पावर सप्लाई दे रखी है आइदर इन द फॉर्म ऑफ एसी और डीसी। जैसे ही हम क्या करते हैं, अपने वर्क पीस को इलेक्ट्रोड से टच कराते हैं, सिंपली इलेक्ट्रोड को वर्कपीस से टच कराते हैं, तो हमारा जो सर्किट होता है अभी वो क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। तो सर्किट कंप्लीट हो जाता है, इसका मतलब हमारा सर्किट से एक इलेक्ट्रिक करंट क्या करने लग जाता है, फ्लो करने लग जाता है, जिसकी वजह से हमारे इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, जो आप गैप देख रहे हैं इसके बीच में, वर्कपीस और इलेक्ट्रोड के बीच में, इसके बीच में फ्लो करता है, जिसकी वजह से बिकॉज ऑफ द फ्लो ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स और आयंस हमारा क्या होता है, एक आर्क जनरेट होती है। बेसिकली ये क्या होता है, एक आयनाइज्ड कॉलम होता है जिसके अंदर हमारा क्या करता है, इलेक्ट्रॉन एक आर्क जनरेट करता है, और आयंस क्या करते हैं, एक आर्क जनरेट करते हैं, जो बेसिकली क्या करते हैं, हीट एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं टू द इलेक्ट्रोड एज वेल एज दी अवर वर्क पीस विच वी हैव टू मेल्ट। और इलेक्ट्रोड मेल्ट होने के बाद उस गैप को क्या करता है, फिल करता है। ठीक है, अब जो हमारी ये इलेक्ट्रिक पावर है जनरली हमारी दो टाइप की होती है। फर्स्ट इज एसी करंट और डीसी करंट कैन बी यूज्ड फॉर आर्क वेल्डिंग। फॉर मोस्ट पर्पस जो हमारा डीसी करंट है हम उसको प्रेफर करते हैं। इन डीसी वेल्डिंग ए डीसी जनरेटर और ए सॉलिड स्टेट रेक्टिफायर इज यूज। डीसी करंट मतलब अब हमारा जो करंट होगा वो फ्लक्चुएट नहीं करेगा, सिंपल क्या होगा, एक फेज के अंदर रहेगा वो। ठीक है भाई, डीसी मशीन्स आर मेड अप टू द कैपेसिटी रेंज ऑफ 600 एम्पियर्स। ये एम्पियर की हमारी रेंज है। द वोल्टेज इन ओपन सर्किट इज केप्ट अराउंड 45 टू 95 एंड इन क्लोज सर्किट इट इज केप्ट टू 17 टू 25। डीसी करंट कैन बी गिवन इन टू वेज। अब इसके अंदर जो हमारा डीसी करंट है दो वेज में दिया जाता है। नंबर वन हमारा स्ट्रेट पोलैरिटी वेल्डिंग, नंबर सेकंड हमारा रिवर्स पोलैरिटी वेल्डिंग। तो आप ये डायग्राम देख सकते हैं। अब आपका जो स्ट्रेट पोलैरिटी का है, इसके अंदर हमने क्या करा है, जो वर्क पीस है इसको पॉजिटिव कनेक्ट कर दिया, मतलब इसको एनोड से कनेक्ट कर दिया, और जो हमारा इलेक्ट्रोड है जो कि हमारा फिलर मटेरियल और फ्लक्स कोटिंग वाला है उसको हमने किससे कनेक्ट कर दिया, कैथोड से कनेक्ट कर दिया। तो अब जब हमारा स्ट्रेट पोलैरिटी होता है उसके अंदर क्या होता है कि जो हमारी हीट है, टोटल हीट का 2/3 हमारा कहाँ पर जनरेट होता है, वर्क पीस पे जनरेट होती है हीट, और 1/3 कहाँ पर होती है, इलेक्ट्रोड पर। तो इसका मतलब वर्क पीस जो होगा वो ज़्यादा मेल्ट होगा, और जो इलेक्ट्रोड होगा हमारा एज कम्पेयर टू वर्क पीस कम मेल्ट होगा, क्योंकि हीट हमारी कहाँ पर ज़्यादा जनरेट हो रही है, वर्क पीस में, जिसकी वजह से जो हमारा डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है, मतलब हम क्या कर सकते हैं, थिकर
शीट्स को इससे वेल्ड कर सकते हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रोड का डिपॉजिट रेट होगा, मतलब जो इलेक्ट्रोड मेल्ट होके वर्क पीस के पास आ रहा है, वो क्या होगा, कम होगा। ठीक है। और जो हमारा सेकंड कॉन्फ़िगरेशन है कौन सा है, हमारा रिवर्स पोलैरिटी, जिसके अंदर हमेशा वर्क पीस हमारा कैथोड बनता है और एनोड क्या बनता है, पॉजिटिव। तो इसमें क्या होगा, अब जो हीट जनरेट होगी वो कहाँ पर ज़्यादा जनरेट होगी, एनोड वाले पार्ट के ऊपर, मतलब 2/3 वहाँ पर हीट जनरेट होगी और 1/3 वर्क पीस। तो इसका मतलब क्या होगा, जो मेल्टिंग होगी किसकी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रोड की। ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होगा, डिपोजिशन रेट तो ज़्यादा हो जाएगा। और लेकिन जो डिपोजिशन रेट तो ज़्यादा हो रहा है, लेकिन इसके अंदर जो हम वेल्डिंग कर पाते हैं वो किसकी कर पाते हैं, थिन सेक्शंस की, क्योंकि अब जो मोल्टन मेटल है वो ज़्यादा डीप तक पेनिट्रेट इसमें नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो वर्क पीस के ऊपर हीट जनरेट हो रही है ओनली कितनी हो रही है, 1/3। लेकिन जो स्ट्रेट पोलैरिटी थी उसके अंदर डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन तो आपका ज़्यादा था, लेकिन जो डिपोजिशन रेट था वो क्या था, कम था। तो ये हमारी दो टाइप की क्या होती है, डीसी वेल्डिंग होती है। उसके बाद हमारी, आप देख सकते हैं इसमें, इन स्ट्रेट पोलैरिटी वेल्डिंग पीस इज मेड एनोड एंड द इलेक्ट्रोड इज मेड कैथोड एज शोन इन द फिगर। इलेक्ट्रॉन्स फ्लोज फ्रॉम कैथोड टू एनोड, नेगेटिव टू पॉजिटिव जाते हैं, दस हीट इज प्रोड्यूस एट द मटेरियल टू बी वेल्ड। जहाँ पर हमें क्या करना है, वेल्डिंग, वहाँ पर हीट जनरेट हो रही है और 2/3 हमारी वर्क पीस पे होगी, 1/3 इलेक्ट्रोड पर। इसलिए यहाँ पर डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन ज़्यादा होगा, क्योंकि वर्क पीस ज़्यादा मेल्ट हो रहा है और इलेक्ट्रोड कम, लेकिन जो डिपोजिशन रेट है वो कम होगा। तो इसलिए इसको किस लिए यूज़ करते हैं, फॉर हायर थिकनेस शीट्स विच वी हैव टू वेल्ड। और रिवर्स के अंदर क्या है आपका, इन रिवर्स पोलैरिटी सिस्टम द वर्क इज मेड कैथोड एंड द इलेक्ट्रोड इज मेड एनोड। दिस वेल्डिंग इज डन स्पेशली फॉर थिन सेक्शंस, क्योंकि क्या हो रहा है, आपका डिपोजिशन रेट ज़्यादा है, लेकिन आपका जो आपका डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है वो इसके अंदर क्या है, कम है। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है एसी वेल्डिंग। जो एसी वेल्डिंग है उसमें क्या होता है, एसी वेल्डिंग हैज़ द एडवांटेज ऑफ बीइंग चीप, एक तो सस्ता होता है, इक्विपमेंट यूज्ड इज सिंपलर देन डीसी, क्योंकि इसके अंदर अब हमें कोई अलग से रेक्टिफायर वगैरह नहीं लगाना पड़ता, क्योंकि जो अवेलेबल हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी होती है वो किस फॉर्म में होती है, एसी फॉर्म में होती है। ए ट्रांसफार्मर इज यूज्ड टू इंक्रीज द करंट आउटपुट एट द इलेक्ट्रोड, क्योंकि हम बेसिकली हाई करंट और लो वोल्टेज का यूज़ करते हैं। द करंट वेरीज फ्रॉम 150 to 1000 एम्पियर्स डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ वर्क। और इसके अंदर कोई भी ऐसे रिवर्स और स्ट्रेट पोलैरिटी की जरूरत नहीं होती, क्योंकि करंट क्या करता रहता है, अपने आप ही अपना साइन चेंज करता रहता है।